ये i10 ग्रांड, इसका कंप्रेसर साउंड कर रहा है। ये देखो मैग्नेट से पक रहा है। एसी ऑन करो। कंप्रेसर का बैरिंग भी देखो पीले हो रहा है, ऐसे करके हिल रहा है। अब हम इसका कंप्रेसर पूरा बाहर नहीं निकालेंगे, खाली बोल्ट खोल के नीचे लटका लेंगे और पूरी एसी खोल लेंगे। तो इससे क्या गैस जो है हमारी एसी गैस ख़राब नहीं होने की है। टूट गया इसका पूरा, इतनी पीले कैसे हिल रहा है। ये पुल्ली हमारी बाहर निकल गई, बैरिंग इसके अंदर ही रही है। ये देखो पुल्ली आ गई, इसलिए बहुत ज़्यादा पीले हो रही थी इसके अंदर। ये सेट आ गया हमारा नया क्लच सेट कंप्रेसर का। ये मैग्नेट कॉइल है, चेंज कर देना है पूरा।